दोस्तों, जब भी आपको हिचकी आती है तो क्या आप भी यही सोचते हैं कि किसी ने आपको याद किया होगा? लेकिन असल में हिचकी आने के पीछे कुछ वैज्ञानिक कारण होते हैं जिनसे शायद आप परिचित नहीं हैं। तो आइए आज हम आपका ये भ्रम तोड़ देते हैं कि किसी के याद करने से हिचकी आती है और बताते हैं हिचकी आने के कारण के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे आने वाली नई नई रोचक वीडियोस आपको मिलती रहें। हिचकी आने का कारण। असल में हिचकी का संबंध हमारे डायफ्राम से होता है। डायफ्राम एक ऐसी मांसपेशी है जो फेफड़ों को फैलने और सिकुड़ने में मदद करती है और डायफ्राम की कंट्रोल करने वाली नाड़ियों में जब उत्तेजना होती है तो डायफ्राम बार बार सिकुड़ता है और हमारे फेफड़े बासी हवा को अंदर खींच लेते हैं। इसके कारण हिचकी आती है। जल्दी जल्दी खाना खाने, पेट फूलने, जोर जोर से हंसने और तेज मसालेदार खाना खाने से हिचकी आने की स्थिति बन जाती है। नाड़ियों में उत्तेजना का कारण हवा होती है जो सामान्य तौर पर डकार के रूप में बाहर आ जाती है। लेकिन जब कभी खाना खाने की तहे के बीच हवा फंस जाती है तो इसे बाहर निकालने का उपयोग होती है हिचकी। हिचकी आने के कारण के संदर्भ में सभी विशेषज्ञ एक मत नहीं हैं। कुछ विशेषज्ञों का अनुसार हिचकी पेट की किसी हल्की गड़बड़ी के कारण आती है, तो कुछ का मानना है कि इसके पीछे मनोवैज्ञानिक कारण होते हैं। कुछ मिनट से लेकर कुछ घंटों और कभी कभी कुछ दिनों तक चलने वाली हिचकी का संबंध हवा के अवरोध से होता है। इसलिए हिचकी को रोकने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को बढ़ाना जरूरी होता है, जिसके लिए सांस रोकना और धीरे धीरे पानी कारगर साबित होता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना और साथ ही हमें कमेंट करके भी बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।